अस्सलाम वालेकुम गाइस, उम्मीद सब खैरियत से होंगे। ये मेरा आज का न्यू व्लॉग। सब्सक्राइब कर दो, शेयर कर दो, कमेंट कर दो। सब्सक्राइब तो लाजमी से करो यार। अभी हमने गाड़ी धोनी है, आप लोग एंड तक लाजमी देखिएगा, बहुत मज़ा आएगा। अभी गाड़ी धोता हूँ, आपको दिखाता हूँ कि गाड़ी के शैम्पू भी दिखाता हूँ, गाड़ी भी दिखाता हूँ। ये गाड़ी के शैम्पू, एक तो ये शीशों के लिए, हाँ, और ये डैशबोर्ड के लिए, और ये इसके शैम्पू है, और ये लिक्विड है, मतलब कि दाग से साफ होते हैं। और ये इसका दूसरा शैम्पू है, और ये वाली इसकी पॉलिश है, और ये इसका नीला पानी नहीं होता जो इसमें डालते हैं यार। आपको मैं दिखाता हूँ इसको, जहाँ हम इसको डालेंगे इस पानी को। तो पहले धोते हैं गाड़ी का कपड़ा, और पोते घरात आई थी अंधारी, मिट्टी उड़ी थी। पहले गाड़ी का कपड़े दिखाता हूँ आपको मैं, और धोते हैं, फिर गाड़ी धोते हैं। कपड़ा तो हमने इसके रस्सी के ऊपर डाल दिए। ये जो दिख रही है फटा हुआ नहीं है, ये हमने खुद फाड़ा है। आपको मैं दिखाता हूँ कि गाड़ी की किस जगह पे आता है। कपड़ा मैंने इसके ऊपर डाल दिया, अभी इसको धोता हूँ। कपड़ा मैंने बिछा दिया है धूप में, ये सूख जाए, इसको गाड़ी पे चढ़ाते हैं। गैस, ये गाड़ी जो इतनी सारी मिट्टी से आई हुई है, अब इसको साफ करते हैं। पूरी छत में सारी मिट्टी आई हुई है। इसको साफ करके, साफ सुथरा 0 मीटर करके ना आपको दिखाता हूँ मैं। चलो, ये जो सर्फ वाला कपड़ा था ना, आप उसको पहले अच्छी तरह से धो लें, ताकि उसके अंदर जो सर्फ के ज़र्रात वो ना रहे, मतलब सर्फ की जो है ना, ठीक है। गाड़ी पे थोड़े स्प्रे डालते हैं, क्लेंस में डाल रहे हैं ये वाली शैम्पू,
थोड़ी सी है। इसके बाद ये वाली शैम्पू, फिर इसके बाद ये वाला लिक्विड, ये भी खत्म हो पड़ा है। इसके अंदर थोड़ा सा डालो, थोड़ा सा पानी, बस थोड़ा सा पानी बस। अच्छे से जाग बना लो। ये गाड़ी इंजन है इसका, इसकी इंजन का मैंने साफ कर दिया है। अभी जो मैंने आपको शुरू में नीला पानी दिखाया था ना बोतल में, वो भी लेके आते हैं। तो ये पड़ा हुआ है, ये उसका नीला पानी है। ओ ये ढक्कन गिर गया, इसका ढक्कन टूटा हुआ था यार। इसके अभी इसको ये जगह नहीं, ये वाली इसका पाइप पतने नीचे किस तरफ जा रहा है। ये पानी यहाँ डालना है। ओ ये तो पहले से भरा पड़ा है, कितना गर्म है यार। देखो ये अपो ये तो भरा हुआ है ऊपर से। सूर्य की ये वाला है, इसमें आप सर्फ का पानी बना के भी डाल सकते हो। ये वाइपर के लिए देखे ना, इसमें आप सर्फ वाला पानी भी बना के डाल सकते हो, ऐसे सादा पानी भी डाल सकते हो। इसके लिए मतलब इसके लिक्विड भी मिलता है, तो हमारे पास तो नहीं है, तो हम सर्फ वाला पानी ही डालते हैं इसमें। इसमें थोड़ा सा नींबू डाल देते हैं यार। ये बस थोड़ा सा हो जा पानी। ये बंद हो गया। अब इस वाले ये मैं आपको दिखाता हूँ, इसमें हम सर्फ वाला पानी डालते हैं। अभी ये पानी में लिया, ये अब इसमें मैंने सर्फ नहीं, वो गाड़ी का शैम्पू डाला है। वो सर्फ से थोड़े फिर उसके स्क्रैच पड़ते हैं। ढक्कन खोलते हैं, बिस्मिल्लाह। पानी हमने डाल दिया है, तो ये मतलब कि शीशा ये सही साफ करेगा। अगर सादा पानी डालो ना, उससे मतलब खाली मिट्टी साफ होगी। ये सर्फ वाला पानी, ये ये शैम्पू वाला पानी, मतलब इससे फिर थोड़ा काफ़ी बेहतर साफ हो जाता शीशा।
चलिए फिर अब मैं गाड़ी साफ करके आपको मैं दिखाता हूँ पूरी गाड़ी का लुक। फिर ऐसे गाड़ी साफ हो गई है, काफ़ी बेहतर हो गया। मैं आपका अंदर का एक चीज़ दिखाऊं, फिर अच्छा आप चैनल को सब्सक्राइब कर दो, सब्सक्राइब तो लाजमी से कर देना। ये देखिए ना डैशबोर्ड चमक रहा है माशाल्लाह से, ये इस चीज़ कमाल है, ये भी इस चीज़ एक पूरी मिलती है, इसके कमाल है। वो बाकी जो दूसरे थे ना, वो क्या कहते हैं उसको, दूसरा मैंने जब आपको शुरू में बोतल दिखाया था, वो अच्छा है पर इतना अच्छा नहीं है, उसकी स्मेल बहुत गंदी है, आपके सर में दर्द कर देगा। इसकी स्मेल भी बहुत प्यारी है। इसमें तीन होते हैं, फूल होता है गुलाब का फूल, एक ये होता है, एक और होता है, 20 की एक पूरी मिलती है। आप ये लें दुकान वाले से, ये होंडा शोरूम जो होता है मोटरसाइकिलों वाले हैं, इनके पास होती है। तो चलो फिर आज के लोग यही पे एंड करते हैं। अब तुम लोग गलती से अगर नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पे अपने जीजा जी फेंक के मारो या फूफा जी, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूं, मुझे मुठिया पेलने जाना है। बाय। वो है